यार आज का वीडियो में बात करेंगे फिंगर्स का कीबोर्ड एंड माउस जो वायरलेस कॉम्बो है ना। रेट पड़ेगा, आप ऑनलाइन से बाय कर रहे हो, परचेज कर रहे हो, आप ऑफलाइन से परचेज कर रहे हो अपना मार्केट में जाके, तो कितना पड़ेगा, सारा कुछ बात करेंगे। फर्स्ट बॉक्स से निकाल लेते हैं। तो ऐसे सिंपल सा पैकेजिंग है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये एक स्कैनर है। यहाँ पे आप लोग स्कैन करके आप यहाँ से भी गिफ्ट ले सकते हैं रजिस्टर करके। तो फास्ट ओपन कर लेता हूँ मैं यहाँ से, और यहाँ से ओपन हो गया है। फास्ट में थैंक यू का एक कार्ड मिल गया है। यहाँ पे स्कैनर भी है, स्कैनर करके आप रजिस्टर करके जो सीरियल नंबर दे के आप यहाँ से गिफ्ट भी ले सकते हैं। हाँ, शायद मिल सकता है गिफ्ट भी यहाँ पे जो लिखा हुआ है। ये साइड में रख लेते हैं। यहाँ पर फिंगर्स का जो एक डब्बा है, माउस है इसका अंदर, तो इसको साइड में रख लेते हैं और जो कीबोर्ड को निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे कीबोर्ड आ गया और इस बॉक्स को साइड में हटा देते हैं। और बहुत ही अच्छा दिख रहा है। और इस साइड में सेल लगेगा, बैटरी लगेगा इस साइड में। इसको रख लेते हैं यहाँ पर और इस बॉक्स से माउस को निकाल लें। तो फास्ट में देख लीजिए यहाँ पे सेल है, तो इसको रख लेते हैं। तो 3 सेल है। तो उसका बाद यहाँ पे माउस से बहुत ही अच्छा है यार, बहुत ही यहाँ पे ग्लेजिंग है, देख सकते हो काफी ज्यादा अच्छा है। इसका अंदर और एक लेवल है। और यहाँ पे यार फिंगर्स का जो मैनुअल है, आप कैसे यूज कर सकते हो कीबोर्ड को, माउस को, मतलब और कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे, आप पढ़ लीजिए। वो भी यार इस सेल को निकाल लेते हैं। जो माउस में लगेगा ये बड़ा वाला सेल है, थोड़ा 2 सेल है छोटा वाला जो कीबोर्ड में लगेगा। लेकिन यार लोकल मार्केट में 20 रुपया में आप लोग को मिल जाएगा, मतलब 3 सेल है, मतलब 60 रुपया में आप लोग को मिल जाएगा लोकल मार्केट में। तो यार इस सेल को निकाल लेते हैं और यार इसको लगा लेते हैं यहाँ पे। और इसको ओपन कर सकते हैं आप ऊपर से, यहाँ पे हट जाएगा। यहाँ पे मैग्नेट लगा हुआ है, यहाँ पे नाट का जगह मैग्नेट लगा हुआ है और यहाँ पे चिपक जाता है। तो यहाँ पे सेल लग जाएगा। यहाँ पे इस साइड में ऐसे लगा लेते हैं। यहाँ पे लाइट आ गया है, देख लो सेल लगाने से। और यार यहाँ पे एडोप्टर मिल जाएगा, एडोप्टर को निकाल लेते हैं यहाँ से और इसको बंद कर देते हैं। यहाँ पर बंद बंद हो गया है। ये काफी ज्यादा ग्लेजिंग है यार, काफी मतलब फिनिशिंग है, देख सकते हो आप लोग। और यहाँ पे वो भी रख लेते और यहाँ से दोनों सेल को निकाल लेते। और यार कीबोर्ड में यहाँ पे पीछे का तरफ पे लगा लेते हैं। यहाँ से ओपन होता है। और आप जो भी सेल लगा रहे हो यार, इस साइड से नहीं लगेगा यार, इस साइड से लगाएंगे आप। यहाँ पे देख लो, इस साइड से अंदर चला जाएगा। और इसको भी यहाँ से लगा लेते हैं। और आप जब सेल निकालेंगे यार, इस साइड का फास्ट निकालेंगे, उसके बाद इस साइड का इस साइड में ले आके निकालेंगे। तो इसको लगा लेते हैं। भी ये रेडी हो चुका है। और कीबोर्ड आप बैठा रहे हो, यहाँ पे हाइट है, इस साइड थोड़ा मतलब डाउन है, आप और भी हाइट करना चाहते हो पीछे का तरफ, तो यहाँ पे देख सकते हो, ये निकाल लो और भी हाइट हो जाएगा। और वो भी यहाँ पे जो एडोप्टर है लगा लेते हैं सीपीयू में। एडोप्टर को लगा लिए, वो भी देख सकते हो काफी स्मूथ तरीके से आप यहाँ पे आप यूज कर सकते हो। कीबोर्ड को भी यार काफी आप स्मूथ तरीके से यूज कर सकते हो। यहाँ पे कुछ भी आप टाइपिंग कर रहे हो यार। बॉक्स में तो लिखा हुआ है 1999 रुपीज लिखा हुआ है। इसको आप ऑफलाइन मार्केट से खरीद रहे हो तो 1300 से 1400 का बीच मिल जाएगा, मुझे जितना लग रहा है, क्योंकि मैं ऑफलाइन मार्केट से खरीदा और मुझे 1350 रुपीज पड़ गया। और आप इसको ऑनलाइन मार्केट से खरीद रहे हो तो 1300 में हो जाएगा। हाँ, इसका रेट कभी कभार थोड़ा बहुत अप डाउन होता है। और ये वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा भी यूजफुल हुआ तो यार वीडियो को लाइक कर लेना। डिस्क्रिप्शन में इंस्टा का फेसबुक का लिंक है, जरूर फॉलो कर लेना। जिन लोग नया आए वो सब्सक्राइब करके वेलकम प्रेस कर लेना। आगे किसी और यूजफुल वीडियो के साथ फिर मिलते हैं। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।